Hey guys, welcome back to my channel. So guys, काफ़ी टाइम बाद मैं आज व्लॉग बना रही हूँ क्योंकि आज ये देखें प्रिया। गाइज मेरा भी यही फुल लुक है, मैं आपको फिर भी दिखाऊंगी। तो गाइज काफ़ी टाइम बाद हमारे कॉलेज में आज हो रही है बोनफायर नाइट। तो आप लोगों को वैसे भी कॉलेज के व्लॉग्स पसंद आते हैं। अभी लास्ट एडवेंचर लैंड का था, उसमें भी आपने बहुत सारा प्यार दिखाया था। तो मैंने सोचा अभी मैं वापस कॉलेज का बनाती हूँ, तो होप सो इसमें भी बहुत सारा प्यार मिलेगा। मैं वहाँ दिखाऊंगी कि हमने वहाँ क्या किया क्या नहीं। होप सो एंजॉय करेंगे, मतलब एंजॉय खुद करना पड़ता है, तो इंशाल्लाह हम करेंगे। चलो तो फिर हम कॉलेज पर ही मिलते हैं। नहीं पहले भी अपना फुल लुक दिखाऊंगी। प्रिया दिखा। गाइस आपकी बहन बहुत ही प्यारी लग रही है, मुझे पता है। बहन? अच्छा, बहन ही हुई बहन सबकी। चलो फिर अब आपको कॉलेज में मिलते हैं। तो गाइस अभी हम पहुंच चुके हैं कॉलेज। जिसको नहीं देखा हुआ मेरा कॉलेज, ये देखें, दूर से नजर भी नहीं आ रहा। और हमें छोड़ने जा रहे हैं डॉक्टर साहब। चलो ये भी व्लॉग में आ गया। तो गाइज अभी हम पहुंच गए कॉलेज। पता नहीं कौन आया होगा कौन नहीं आया होगा। अभी हमें ऐसा फील होगा कि हम जा रहे हैं मॉडलिंग करते हुए, सब हमें देख रहे होंगे। बस यार अभी हम चलते हैं। वी आर हियर, ओके। तो गाइज अभी हम पहुंच गए हैं और यहाँ पर मतलब जो हमने एक्सपेक्ट किया था वैसा कुछ भी नहीं है। अंजलिना कुछ और ही बट मतलब कुछ भी नहीं है। देखिए आप, बस आग लगा दिया है, कारपेट रख दिया है, ऐसे थोड़ी होता है। हमारी दोस्त, हमें गैदरिंग हुई, फ्रेंड्स गैदरिंग हुई। लास्ट ईयर है, मेमोरीज बन रही है। शायरा ये सही है, ये मेमोरीज है। गाइस मैं अभी आपको हम चांद देखना है। हाँ मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखें बोनफायर। अभी प्रिया पता नहीं क्या, प्रिया का कॉन्फिडेंस देखो। गाइस आप उरूबा से नहीं मिलोगे। हाय उरूबा। गाइस अभी माहौल बन चुका है कि हाँ वाकई में बोनफायर हो रही है। खुशी हो रही है। ये सब आए यार, इसको हमने ही फोर्स किया था कि आओ, बट खैर क्यों आए। तुम लोग मेरे ये स्टॉप करो, वीडियो बनाते हैं और फिर इधर सामने से इसके चश्मा अच्छा साफ किया मेरे पे कर दो। उनकी कचहरी सुनो। खैर अभी मैं आपके साथ सब शेयर करूंगी कि हमारे साथ ये नहीं लगाना आप। अच्छा ठीक है, बाय बाय। ये लगाएगी अच्छा तुम भी पूरा भी ना हो। गाइस प्रिया और मैंने ट्रेनिंग की और हमने उरूबा को भी बोला था, पर जैसी उसकी मर्जी, हम क्या ही कर सकते हैं। गाइस हम बहुत प्यारे लग रहे हैं, माशाल्लाह माशाल्लाह। ये प्रमोशन की वो प्रमोशन कर रही है। मेरे डोल में तेनू खबर नहीं हो रहा कंट्रोल। गाइस हमारा गम, हम तीनों का गम एक जैसा है। कौन सा गम है हमारा? मेरा गम है, मुझे कुछ नजर नहीं आ रहा। शायरा तुम्हारा कौन सा गम है? एक इसके पास भी गम है, अच्छा नजर नहीं आता मेरी तरह। गाइस हम तीनों का गम एक जैसा सा ना। क्या ही करें, हम लेंसेज भी नहीं पहन कर आ सकते इसकी वजह से। इसकी वजह से प्रिया चश्मा लगा कर रही है। गुड गुड, अच्छी लग रही है प्रिया। हाय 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 हाय। आमना भरोसा नहीं है, उठाते हैं नजरें तो गिरती है बिजली। जो भी निकली कयामत ही निकली।
गाइस बातें सही है इधर सर कह रहे करते हैं क्या स्कूल की रेपुटेशन खराब हो जाएगी नहीं गाइस इसने विड्रॉल कर लिया फिर भी कॉन्फिडेंस चेक कर लड़की का ऐसी ऐसा कॉन्फिडेंस चाहिए ऐसा कॉन्फिडेंस मैंने दिया इसको सही है अच्छी बात गाइस देखिए वॉशरूम में आ गए रिजल्ट वगैरह बनाने गाइस खाना खुल गया है अटैक हो गया आप चेक करें गाइस खाना खुल गया है इस कितने बदतमीज है ये अकेले अकेले खा रहे हैं ना हमारे लिए ना कुछ सो मीन मैं जा रही हूँ अपना खाना लेने बस कशिफ हम लोग जा रही हूँ चलो गाइस खाना मिल गया हमें अब हम जा रहे हैं चलो गाइस चलो ना खाने के वक्त नो कैमरा प्लीज
पर खाना दिखाना जरूरी है। तो गाइस अभी हम खाना खाकर घर चलेंगे। तो गाइस अभी हम खाना, हाँ वाकई में कॉपीराइट लग जाएगा, ये गलत है बहुत। ये और खाना लेकर आइए गाइस, खाना लग गया है और मैं अब खाने लगी हूँ। स्पेशल थैंक्स टू मिस जिन्होंने हमें खाना ला कर दिया। थैंक यू मिस। उरुबा मुझे लग रहा है तुमने 2 हफ्तों से खाना नहीं खाया। ये तो बेस्ट हो गया गाइस, इसका खाना ही नहीं खत्म हो रहा है। कब से खाना खाए जा रही है? 2 हफ्ते हो गए, मुझे तो यही लगता है 3 हफ्ते बड़ा। गाइस बाय, सर्दी लग रही है। बाय गाइस, हमारा ये व्लॉग यहीं पर एंड हो रहा है। इस व्लॉग को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, सब कुछ करें।